नमस्कार दोस्तों, स्टे हेल्दी आपका एक बार फिर स्वागत करता है। दोस्तों, दिन भर काम के बाद रात को चैन की नींद सोने का मज़ा ही कुछ और है। ऐसे में आपका साथी ज़ोर ज़ोर से खर्राटे लेने लगे तो सारा मज़ा ही किरकिरा हो जाता है। फिर आप समझ नहीं पाते कि खुद सोए या साथी को उठा दे। खर्राटे लेना साधारण सी परेशानी है, लेकिन जब यह बीमारी का रूप ले लेती है तो गंभीर समस्या बन जाती है। वैसे तो खर्राटे आने के कई कारण हैं, परंतु इसका मुख्य कारण हमारे गले की श्वास नली में संकुचन होना, हमारे सोने के तरीके से अर्थात लंबे समय तक एक ही मुद्रा में सोने से ये समस्या उत्पन्न हो जाती है। ठंडे मौसम में ठंडी चीज़ों के सेवन के कारण, धूम्रपान एवं अल्कोहल की अधिक मात्रा का सेवन करने से। दोस्तों, खर्राटों की समस्या का उपचार आसानी से घरेलू उपायों द्वारा कर सकते हैं, तो आइए जानते हैं कुछ आसान से घरेलू उपाय। अपने सोने के तरीकों को बदलें। अगर आपको एक ही मुद्रा में सोने की आदत है तो ये आपको खर्राटे जैसी समस्याओं से ग्रसित कर सकती है। आप सोने के समय करवट बदल के सोने का प्रयास करें। अपने नाक की साफ सफाई में ध्यान दें। खर्राटे जैसी समस्याओं का मुख्य कारण हमारे श्वास नली में बाधा है, जो नाक में जमी धूल मिट्टी के कारण भी हो सकती है। अतः हमें हमारी नाक को साफ रखना चाहिए। 1 गिलास गर्म पानी रोजाना सोने से पहले पिएं। रोजाना सोने से पहले गर्म पानी पिएं, इससे गले की श्वास नली खुलती है और खर्राटे नहीं आते हैं। ठंडी चीज़ों से परहेज करें। कोई भी ठंडी चीज़ जैसे कोल्ड ड्रिंक, कुल्फ़ी, आइसक्रीम का इस्तेमाल से हमारे गले में सिकुड़न होने लगती है, अतः इन सब चीज़ों का सेवन कम कर दें। लहसुन व सरसों के तेल की मालिश करें। लहसुन को सरसों के तेल में गर्म करके गले एवं छाती की मालिश करने से श्वास में होने वाली रुकावट दूर होती है। शहद में कई प्रकार के मेडिकल गुण पाए जाते हैं। रोज़ाना शहद के इस्तेमाल से गले में होने वाली तकलीफ दूर हो जाती है। धूम्रपान से परहेज। धूम्रपान किसी भी सूरत में सेहत के लिए हानिकारक साबित होता है। इसके परहेज से आप खर्राटे की समस्या से बच सकते हैं। गर्म पानी से गरारे करें। गर्म पानी में नमक मिलाकर गरारे करने से गले में होने वाली सूजन से राहत मिलती है, जिससे खर्राटे की समस्या से बचा जा सकता है। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे नए रोग व उसके उपचार के साथ। आशा करती हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।